या अल्लाह मेरी तौबा तौबा तौबा। मैं इस वक्त आप लोगों को बिल्कुल बराह रास्त दिखा रहा हूँ। पहले मैं आपको बता दूँ, भारत वालों ने 3 लाख क्यूसेक जो पानी है वो दरिया चनाब में छोड़ा है, और कश्मीर में लगातार 10 घंटे तूफ़ानी बारिश आई है। और ये जो है कश्मीर से सैलाबी रेला जा रहा है दरिया चनाब में। दरिया चनाब में बहुत बड़ा सैलाबी रेला आ रहा है। ये देखें, अस्तगफिरुल्लाह, तौबा या अल्लाह मेरी तौबा।